अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लफ्ज़ दी को हम दो तरह से प्रोनाउंस करते हैं। कभी हम इसको दा बोलते हैं और कभी इसको दी बोलते हैं। ठीक है। अगर लफ्ज़ वाउल साउंड से शुरू हो रहा हो तो इसको हमने दी बोलना है। अगर लफ्ज़ कॉन्सोनेंट साउंड से शुरू हो रहा हो तो इसको हमने दा बोलना है। जैसे कि दी ऑरेंज, दी ऑरेंज, दी एप्पल्स, दी ऑनर, दी अम्ब्रेला, द बोटल, द मैच, द फाइल, द हाउस। ठीक है। ये तमाम अल्फाज वाउल साउंड से शुरू हो रहे हैं, इसलिए हम इससे पहले लगने वाले लफ्ज़ को दी पढ़ेंगे और ये तमाम अल्फाज कॉन्सोनेंट साउंड से शुरू हो रहे हैं, इसलिए हम इसको दा पढ़ेंगे। ठीक है। थैंक्स फॉर वाचिंग वीडियो। अल्लाह हाफिज़।